ये ले जा, ले आ। चॉकलेट खाऊंगी मैं, चिप्स भी खाऊंगी मैं। 100 रुपए की चीज लेने जा रही है। ए अनाया, छोड़ ये पैसे। 100 रुपए की चीज दिखाता है कोई? जा रोटी खा ले अंदर जाके। अनाया के रुपए क्यों छीने हैं? वापिस दो इसे। मैं नहीं दूंगा, भागो यहाँ से। ठीक है। ला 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 ला। छोड़िए फूल, ज्यादा बन रही है। ये लो अनाया, ये लेके जाओ अब।